क्या होगा अगर आसमान में उड़ रहे एरोप्लेन की सत ही उड़ जाए और पायलट अपनी समझदारी से सभी यात्रियों की जान कैसे बचाता है। तो आइए जानते हैं दिमाग को हिला देने वाली घटना के बारे में। दरअसल 28 अप्रैल 1988 को अलोहा एयरलाइंस का एक एरोप्लेन अमेरिका के एक सिटी हिलो से होनोलुलु की तरफ उड़ान भरी, जिसके अंदर 95 लोग सवार थे। एरोप्लेन आसमान में 24,000 फीट की ऊंचाई पर उड़ान भर रहा था। तभी हवा के दबाव में कमी आने से विस्फोट हो गया और एरोप्लेन का बड़ा सा हिस्सा हवा में उड़ गया। उसी समय एरोप्लेन को उड़ा रहे कैप्टन को पता चला कि विमान दाएं से बाएं की ओर हो रहा है। हालांकि प्लेन को उड़ा रहे अनुभवी पायलट ने प्लेन की सुरक्षित लैंडिंग करवा दी। गाइस, आपको वीडियो पसंद नहीं आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।